नमस्कार भैया, आज हम देखो ये वीडियो में कैसियो रिपेयर करके दिखाएं आपको। और इको मॉडल नंबर आप देख सकत हो SA21। तो फिर देख सकत आप कि ई के जैसे कीपैड जे की दबा रहे हैं तो भैया में कोनो साउंड नहीं आ रही है। और इमें हमें लगत है भैया जो ग्राहक ने हमें बताई है इमें बा प्रॉब्लम है या जो भी कुछ प्रॉब्लम आ रही है आप बने रहो वीडियो में, आपको कंप्लीट सॉल्यूशन आपको दिखाओ जाए वीडियो में। तो भैया वीडियो को लाइक करियो और चैनल को सब्सक्राइब करियो। हमारा नाम है भैया रामचरण और आप देखा तो आपको अपना यूट्यूब चैनल देहाती रिपेयरिंग। तो आप देख सका तो हमने खोल लो है जब कैसियो। और इमें भैया ग्राहक ने जा कही थी कि भैया ई के टाँके टूटे हैं, जो वायर होते हैं तो जे टूटे हैं। तो वास्तव में हमें खोलो जब ई कैसियो हो तो इमें देखो एक जो वायर टूटो निकलो है प्लस वारो जो सेल दे रहते हैं इमें सेल को प्लस पॉइंट टूटो निकलो। और भैया एक स्पीकर को भी वायर टूटो निकलो है तो वो भी हम सोल्ड करें दे रहे हैं। और जो भैया इमें जितने भी वायर टूटे निकले हैं वायरिंग जो हम एक एक सोल्ड करें दे रहे हैं तो आपको सोल्ड करके दिखा दे रहे हैं। और भैया इको चेक करके भी दिखाएं आपको और इसकी साउंड भी सुनाएं आपको। तो ये भैया हमने जो टाँके लगाए हैं वे हमने लगा दे हैं, 3 टाँके निकले हते तो हमने लगा दे हैं। और हमें तो देखो ई पे जिते हम भैया मोबाइल रिपेयर करत हैं इते हमें भैया थोड़ी जगह कम लग रही है तो हम ही को लेके चलते हैं भैया अपने काउंटर पे। तो काउंटर पे लेके आए हो भैया हमने जैसे कीपैड दबाए तो भैया साउंड कोनो नहीं आई में। तो आप देख सके तो हमने एक जो टाँको लगाओ तो भैया प्लस वारो और दूसरो टाँको भैया हमने लगाओ तो देख सकते हो कि इतने से जो अपने भैया स्पीकर के बाहर जाते हैं तो स्पीकर के बाहर कछु देखो इतने से निकलते हैं। तो इतने जो भी टाँको लगाओ हमने बस भैया इमें 2 ही वायर लगाए हैं हमने। और भैया एक टाँको देख सकत हो ई की वजह से पूरी प्रॉब्लम ई में आ रही थी कि टाँके लगावे के वायर भी ई में साउंड कोनो नहीं आ रही थी भैया, आवाज़ नहीं आ रही थी। तो देख सकत हो जो टाँको जो पहल से लगो है तो भैया जो ई साइड टच हो रहा तो ई की वजह से ई में ना तो पावर जा रही थी और ना भैया कोनो साउंड आ रही थी। तो भैया ई टाँके को देखो ई साइड हमने मोड़ दा है जैसे ही और ई को कस के देखत हैं। ई के जो नट हैं 2 नट लगे थे भैया ई में तो 2 ही नट हम आपको कस के दिखा रहे हैं। और आप बने रहो वीडियो में, हम आपको भैया पूरी की जो आवाज़ है बाबी सुनाएं और दिखाएं कि भैया कैसी बज रही है, सुनाएं आपको की ऑडियो। तो इमें भैया टाँके की प्रॉब्लम होती जो वायर है जी भैया निकले हते तो जी हमने सोल्ड कर दे हैं। और अभी प्लेट को कस के देखा थे भैया। और देखो जो टाँको हमने ई साइड मोड़ दा है इसे भैया अपना टच नहीं हो पाए। और अपनी भैया देख सकत हो कि एक ही वजह से प्रॉब्लम आ रही थी और ये टाँके भी टूटे थे। तो टाँके हमने जैसे ही लगाए और फिर भी ऑडियो नहीं आई। तो इमें भैया हमने प्लेट देखी खोलने के बाद भैया हमें समझ में आओ कि जो वायर टच हो रहे थे। तो आप सुनिए भैया इसकी आवाज़ आप। और भैया वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें। राम राम भैया, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में।